वेलकम टू माय चैनल स्नेहा कैप्चर। आज हम देखेंगे इंग्लिश लेटर ए से ए टू जेड के जो फोनिक साउंड होते हैं उसे हम हिंदी में कैसे लिखेंगे। फोनिक साउंड आजकल बहुत ज़रूरी है स्कूल में ए फॉर एप्पल के बजाय ए एप्पल पढ़ाया जाता है। अगर बच्चों को फोनिक साउंड आएगा तो उससे बच्चों को पढ़ना काफ़ी आसान हो जाता है। तो चलिए हम फोनिक साउंड देखते हैं। ए ए का फोनिक साउंड होता है ए फॉर ए का होता है एप्पल ए का फोनिक साउंड होता है ए एप्पल। नेक्स्ट है बी का फोनिक साउंड होता है ब का बैट। नेक्स्ट देखेंगे सी का फोनिक साउंड होता है क कैट। नेक्स्ट है डी ड फोनिक साउंड होता है डॉग। नेक्स्ट ई का फोनिक साउंड होता है ए। ये ए का ये ए फॉर एग। एफ का फिश फिश। जी का फोनिक साउंड होता है ग गोट। जी का फोनिक साउंड होता है गोट। एच का फोनिक साउंड होता है एच हैन। आई का फोनिक साउंड होता है आई ई छोटी ई आइस या इग्लू। आई का फोनिक साउंड होता है ई इग्लू। जे नेक्स्ट है जे का फोनिक साउंड होता है ज का फोनिक साउंड होता है जैम। के का फोनिक साउंड होता है काइट। नेक्स्ट है एल का ल फोनिक साउंड होता है ल लॉयन। एम नेक्स्ट है हमारा एम का फोनिक साउंड होता है एम मैंगो नेक्स्ट हमारा है एन एन का फोनिक साउंड होता है न नेस्ट। नेक्स्ट एन ओ हमारा नेक्स्ट है ओ का फोनिक साउंड होता है ओ
नेक्स्ट हमारा है पी। पी का फोनिक साउंड होता है प। प। पैरोट। पैरोट। हर लेटर का साउंड अगर बच्चों को पता होगा तो बच्चों को पढ़ने में आसानी होता है। नेक्स्ट हमारा है क्यू। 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 क्यू फॉर क्वीन। क्वीन। नेक्स्ट हमारा है आर। आर। आर का फोनिक साउंड होता है र। र। रैट। नेक्स्ट हमारा है एस। एस। स। एस का फोनिक साउंड स। स। सन। नेक्स्ट हमारा है टी। टी। ट। ट। टेंट। नेक्स्ट हमारा है यू। आ। यू का फोनिक साउंड होता है आ। आ। अम्ब्रेला। अम्ब्रेला। नेक्स्ट हमारा है भी। व। व। वी का व फोनिक साउंड वी का व। वैन। वैन। नेक्स्ट है डब्लू। डब्लू का फोनिक साउंड वा। ये व था, ये वा। वी का फोनिक साउंड व। डब्लू का फोनिक साउंड वा। वा का मतलब वॉच। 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 नेक्स्ट हमारा है एक्स। एक्स। एक्स रे। एक्सरे। नेक्स्ट हमारा है वाई। य। य। याक। वाई का फोनिक साउंड य। य। याक। एंड नेक्स्ट हमारा है लास्ट जेड। ज। जेब्रा। जेड का फोनिक साउंड ज होता है। जेब्रा। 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 तो ये था फोनिक साउंड। तो आप इस तरह से बच्चों को फोनिक साउंड पहले बताइए, देन उसके बाद ABCD आप स्टार्ट कर सकते हैं। जब तक बच्चों को फोनिक साउंड नहीं पता होगा तो आप उन्हें अच्छे से आप A फॉर एप्पल नहीं पढ़ा सकते हैं। तो फोनिक साउंड अगर उन्हें पता होगा तो आराम से अच्छे से वो पढ़ सकते हैं। तो ये था, आप ब्लेंडिंग के थ्रू इस बच्चों को अच्छे से पढ़ा सकते हैं। तो थैंक यू सो मच।